हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज आपको मैं एक बार फिर टाइपिंग स्किल टेस्ट के पैराग्राफ से रूबरू करवाने जा रहा हूं, क्योंकि आपकी बहुत ज़्यादा डिमांड को देखते हुए मैंने यह डिसीजन करा है। और यह जो बहुत ही बेनिफिशियल साबित होगा जो भी पोस्ट कोड 692 के अभ्यर्थी होंगे। तो फ्रेंड्स, यह जो है पोस्ट कोड 627 का जो है टाइपिंग स्किल टेस्ट का पैराग्राफ है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं और यहाँ से आप जो अपनी तैयारियों का जो है जायज़ा ले सकते हैं कि आपकी जो है तैयारियाँ किस हद तक है। ठीक है। और फ्रेंड्स, आपको जो 10 मिनट के अंदर 1500 स्ट्रोक मारने होते हैं यहाँ तक। ठीक है। और आपकी जो 15 गलतियाँ माफ़ कर दी जाती हैं 1500 स्ट्रोक मारने पर 100 में आपकी जो एक एरर माफ़ होता है। क्लियर। तो फ्रेंड्स, आपको जो मैं एक और पैराग्राफ दिखाता हूँ, चलिए उसको भी देखते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह भी पोस्ट कोड 627 का टाइपिंग स्किल टेस्ट का पैराग्राफ है। तो फ्रेंड्स, आपको जो बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट आते हैं, जो भी अभ्यर्थी होंगे उनको बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट जो है पैराग्राफ देखने को मिलते हैं, बिल्कुल सेम नहीं मिलते हैं। आप ये जो है सुनिश्चित कर लें। और यहाँ से आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको यह पैराग्राफ जो है टाइप करने से पहले मिल जाता है, तो आप इसे पढ़ सकते हैं और इसे जो है अंडरलाइन वगैरह कर सकते हैं, तो आपको वहाँ पर जो है बेनिफिट मिल सकता है। ठीक है। तो फ्रेंड्स, अगर आपकी कोई भी क्वेरीज वगैरह रहेंगी तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तो फ्रेंड्स, आप जो है इन्हें वीडियो के डिस्क्रिप्शन से बहुत ही आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं और आगामी प्रक्रिया को जो है अंजाम दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।